जब हम खाना निगलते हैं तो उसे पेट में जाना चाहिए, लेकिन गलती से अगर वह फेफड़ों की ओर चला जाए तो दिक्कत हो सकती है। सौभाग्य से हमारा शरीर इसे रोकने के लिए एपिग्लॉटिस नाम की ढक्कन जैसी संरचना का इस्तेमाल करता है, जो श्वासनली को बंद कर देता है। लेकिन अगर आप जल्दी जल्दी खाते हैं या खाते समय हंसते हैं तो यह सुरक्षा ढाल चुक सकती है और खाना गलत पाइप में चला जाता है, यानी श्वासनली में। यही कारण है कि कभी कभी हमें अचानक तेज खांसी आ जाती है।